जंगल में एक फूस की झोपड़ी में रानो चिड़िया अपने 3 नन्हे नन्हे बच्चों के साथ रहती थी। उसका घर टूटा फूटा था, लेकिन दिल एकदम सोने जैसा था। एक दिन रानो चिड़िया अपने छोटे छोटे मासूम बच्चों को अपने पंखों से सहलाती है। मेरे राज दुलारो, मेरी आँखों के तारो, देखो आज फिर कुछ खाने को नहीं है, पर आप हिम्मत मत हारो। मैं हूँ ना, माँ अपने बच्चों को कभी भूखा नहीं सुला सकती। मैं जरूर कुछ लाऊंगी बच्चों, बस थोड़ा और सब्र करो। इतना कहकर रानो चिड़िया उड़ जाती है और वो उड़कर सीधे कालू कौवे के पास जाती है। कालू कौवा पेड़ पर आराम से बैठा हुआ था। उसके पास खूब सारा भोजन था। कालू भैया, गौरी बहन, मुझे मालूम है मैं बहुत ज्यादा गरीब हूँ, लेकिन आज मेरे बच्चे भूख से तड़प रहे हैं। आपके पास कुछ खाने को है? मेरे बच्चों के पास कुछ भी खाने को नहीं है। आप बस मुझे थोड़ा सा अनाज दे दो, बस इतना कि उनके पेट में कुछ जा सके। मैं तुम्हारी उम्र भर दुआ करूँगी। अगर मैं कुछ कमा पाऊंगी तो तुम्हें जरूर लौटा दूंगी, और बस अभी रहम कर दो मेरे ऊपर। रानो रानी, सुनो मेरी बात, ये दुनिया एक खेल है और यहाँ सिर्फ वो ही जीतता है जिसके पास दौलत होती है, ताकत होती है। तुम जैसी कमजोर और बेबस चिड़िया इस खेल में बस एक मोहरे होती है। क्या तुम्हें नहीं पता रानो? मैं कालू हूँ, कालू, इस जंगल का सबसे अमीर और ताकतवर परिंदा। मुझे कोई दया नहीं आती। ये दिल तो सिर्फ सोने और चांदी की चमक से धड़कता है, और मेरी दौलत ये मेरी शान है। इसे मैं किसी गरीब पर फेंक दूं, ऐसा तुमने सोच भी कैसे लिया रानो? कालू जी, लगता है ये रानो खुद को रानी समझ बैठी है। ऐसे मांग रही है जैसे हमने इसको अनाज देने का ठेका ले रखा है। रानो बहन, हमारे पास अनाज है, लेकिन वो हम जैसे समझदारों के लिए है, बेवकूफ और मासूमियत के लिए नहीं। चलो चलो, कहीं और उड़ो अब यहाँ से। ठीक है गौरी बहन। कालू भाई, शायद भूख से मर जाना आसान होगा, पर किसी के तानों से नहीं। भगवान सब देखता है कालू भाई, एक दिन उसका न्याय जरूर होगा। ऐसा कहकर रानो चिड़िया रोती हुई वहाँ से चली जाती है। ये तो एक सूखा पेड़ है, अगर मैं इसे काट दूं और इसकी लकड़ियाँ बेच दूं तो मुझे कुछ पैसे मिल जाएंगे। उससे मैं अपने बच्चों के लिए कुछ ले आऊंगी। लेकिन ये पेड़ भी तो जीता है, क्या मुझे ऐसा करना चाहिए? हे भगवान, मैं क्या करूं? कृपया आप ही मुझे रास्ता दिखाइए। एक तरफ ये मासूम पेड़ और दूसरी तरफ मेरे मासूम मासूम बच्चों की भूख। मैं क्या करूं भगवान? रानो चिड़िया की आँखों में आंसू थे। उसका दिल जैसे टूट चुका था। तभी अचानक से एक आवाज गूंजती है। रुको रानो, मैं मरा नहीं हूँ, ये बस पतझड़ है। मेरी जड़ें अभी जिंदा है। तुम्हारा इरादा नेक है, इसलिए मैं तुम्हें एक रहस्य बताता हूँ। इस जंगल के उत्तर दिशा में एक गुफा है, और हर जरूरतमंद को वो देती है जो उसे सच में चाहिए। लेकिन याद रखो, वहाँ सिर्फ जरूरत का आदर है, लालच का नहीं रानो। हे भगवान, क्या सच में ऐसी कोई जगह है? धन्यवाद वृक्षराज, आपने तो मेरी उम्मीद को फिर से जगा दिया है। और फिर रानो चिड़िया उड़ते हुए सीधे उस गुफा के पास पहुंच जाती है। उस गुफा के पास एक चमकदार रोशनी बिखरी हुई थी, लेकिन गुफा देखने में बहुत ज्यादा डरावनी लग रही थी। हे रहस्यमय शक्ति, मेरी मदद करो। मुझे और मेरे बच्चों को तुम्हारी मदद की जरूरत है। रानो चिड़िया की आँख में आंसू थे। तभी गुफा का दरवाजा खुल जाता है। रानो चिड़िया उस गुफा के अंदर चली जाती है। बताओ रानो, तुम्हें क्या चाहिए है? हे रहस्यमय शक्ति, मैं कोई खजाना नहीं मांगती, ना ही सोना चांदी। मैं तो बस एक माँ हूँ जिसके 3 छोटे छोटे बच्चे भूख से तड़प रहे हैं। मुझे बस उतना अनाज चाहिए जितना मैं उन्हें खिला सकूं। बाकी आप जो दो, मैं उसी में खुश हूँ। तभी एक चमकती हुई रोशनी गुफा से बाहर जाती है। रानो चिड़िया उस रोशनी के पीछे पीछे जाती है। वह देखती है कि गुफा के बाहर अनाज से भरी बोरियां रखी हुई हैं। खूब सारे दाने और भोजन रखा था। ये सब देखकर रानो चिड़िया का दिल भर आता है। उसके आँख से आंसू नहीं रुक रहे थे। धन्यवाद, मैं वादा करती हूँ कभी लालच नहीं करूँगी, सिर्फ बच्चों का पेट भरने जितना ही मांगूंगी। कालू कौवा जो रानो चिड़िया का पीछा करते हुए वहाँ तक आया था। अरे वाह वाह, ये तो राज है राज। अरे वारी रानो, तू तो बड़ी होशियार निकली। लेकिन अब तो देख रानो, ये कालू क्या करता है। अब इस जंगल का बादशाह मैं बनूंगा, कालू कौवा।
ऐसा कहकर कालू कौवा जोर जोर से हंसने लगता है और गुफा के अंदर चला जाता है। गुफा उससे सवाल करती है, बताओ तुम्हें क्या चाहिए है? मुझे सब कुछ चाहिए। जंगल की सारी दौलत, हीरे जवाहरात, सोने की शाखें, चांदी के पत्ते और हाँ, इस जंगल की बादशाही। सुन रही हो ना तुम बेबी? अब इस जंगल पर राज मेरा होगा, कालू कौवे का। मेरी आवाज जंगल में गूंज बनेगी। तभी अचानक से एक तेज रोशनी फिर से निकलती है। गुफा का दरवाजा बंद हो जाता है। कौवे, लालच यहाँ बर्दाश्त नहीं। अब तुम यहाँ से बाहर नहीं जा सकते। कालू कौवा उस गुफा के अंदर कैद हो जाता है। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। गौरी कौवे के घर में अनाज खत्म हो चुका था। वो भूख से तड़प रही थी। अब उसके पास कोई और चारा नहीं था। वो सीधी उड़ती हुई रानो चिड़िया के पास चली जाती है। रानो, मैं जानती हूँ कि मैंने तुम्हारा बहुत अपमान किया है, तुम्हें ताने दिए, तुमसे मुंह मोड़ा, लेकिन अब जब भूख ने मुझे घेर लिया तब समझ आया कि दिल का बड़ा होना क्या होता है। क्या तुम मेरी मदद करोगी रानो? गौरी बहन, भूख, जात पात, तमीज और गलती नहीं देखती, वो सिर्फ पेट देखती है। चलो मेरे साथ, इंसानियत सबसे बड़ी दौलत है। इतना कहकर रानो चिड़िया गौरी कौवे को उसी गुफा की ओर ले जाती है। वो अंदर जाकर देखते हैं कि कालू कौवा गुफा के अंदर कैद है। हे भगवान कालू भाई, ये सब क्या हाल बना लिया है तुमने? और फिर रानो चिड़िया अपने पंख से उसे हवा करती है। कालू कौवे की आँख खुल जाती है। रानो तुम आ गई। मैंने तुम्हारा दिल दुखाया, तुम्हारा मजाक उड़ाया, फिर भी तुमने मेरी जान बचाई। मैं बहुत बुरा था रानो, बहुत बुरा। गलतियाँ तो पक्षियों से ही होती हैं कालू भैया, और आज आपने अपनी गलतियाँ मान ली, यही सबसे बड़ी बहादुरी है। चलो अब हम अपने घर वापस चलते हैं। और फिर वो सब जंगल में वापस आ जाते हैं और सब एक दूसरे की मदद करना शुरू कर देते हैं। अब मैं वो कालू नहीं रहा जो पहले था। अब मैं सिर्फ अमीर कौवा नहीं बल्कि दिल वाला भी हूँ। मैं वादा करता हूँ, जब तक पंखों में जान है हर परिंदे की मदद करूँगा, किसी को भूखा नहीं सोने दूंगा मैं। रानो बहन, तुमने हमें इंसानियत का असली मतलब समझाया है। अब हम तुम्हारे साथ मिलकर नेक काम करेंगे और हमेशा तुम्हारे साथ ही रहेंगे। हमेशा जंगल के पक्षियों की मदद करेंगे हम। गौरी बहन, कालू भाई, जब दिल साफ हो तो जंगल भी घर बन जाता है। और अब हम सब मिलकर एक नया जंगल बनाएंगे जहाँ प्यार, मदद और अपनापन होगा। ये जंगल सिर्फ प्यार से भरा होगा। ऐसे ही जंगल के सभी पक्षी अब एक साथ मिलकर हंसी खुशी रहने लगते हैं। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है, सच्चे दिल से की गई भलाई सबसे बड़ी पूंजी होती है। दौलत, घमंड और चालाकी कुछ समय के लिए ही होती है, पर नेकी अमर होती है। अगर आपको हमारी ये कहानी पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी छोटी सी फैमिली का हिस्सा बने। आप सभी का धन्यवाद। रानो चिड़िया अपने घोंसले में बैठी हुई अपने अंडे को निहारे जा रही थी। उसकी आँखों में ममता की चमक थी। मेरे लाल, तू अभी कुछ बोल नहीं सकता, मैं जानती हूँ। तू सुन सकता है। तू मेरी उम्मीद है, मेरी पहचान है। मैं अब तुझे कभी अकेला नहीं छोड़ना चाहती, पर जंगल में मेरे बच्चे भोजन लाना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि जब तू अंडे से बाहर निकलेगा तो भूख से नहीं, मेरी ममता से रोएगा। और फिर रानो चिड़िया भोजन की तलाश में अपने घोंसले से उड़ जाती है। वह पूरे जंगल में घूम घूम कर भोजन की तलाश करने लगती है। वही कालू कौवा उड़ता उड़ता रानो चिड़िया के घोंसले के पास से गुजरता है और अंडा देखकर उसका लालच जाग जाता है। वह अंडे को चुरा लेता है और अपनी पत्नी गौरी कौवे के पास पहुंच जाता है। गोरी, गोरी, ये देख मैं क्या लाया हूँ। मैंने जंगल में दाना चुगा, लेकिन कुछ भी ढंग का नहीं मिला, तो सोचा आज कुछ खास ले जाओ तेरे लिए, मेरी सुंदर पत्नी। ये देख क्या लाया हूँ, अंडा लाया हूँ मैं, अंडा। कालू जी, ये किसी की संतान है, इसे चुरा लिया तुमने? नहीं नहीं गौरी, मैंने अंडा चुराया नहीं है, लिया है। माँ बाप की दुनिया तो हमने कभी देखी नहीं, कम से कम स्वाद तो देख ले, खा ले इसे, पेट भरेगा तेरा।
नहीं नहीं कालू जी, मैं ये नहीं खा सकती। आप नहीं समझेंगे कालू जी, जब कोई पांच औरत अंडा नहीं देती तो वो किसी के अंडे को खाना भी नहीं चाहती। एक पांच माँ उसे सांस देना चाहती है, उसे पालना चाहती है। ये अंडा अब मेरा बच्चा है और मैं इसकी माँ हूँ कालू जी आज से। गोरी, तू अंडे को देख के पागल हो गई है। ऐसा कहकर कालू कौवा गोरी कौवी की बातों से परेशान वहाँ से उड़कर चला जाता है। वहीं रानो चिड़िया जब भोजन देके घर की ओर वापस लौटती है, अंडा ना पाकर वह तो जोर जोर से रोने लग जाती है। तभी मिट्ठू तोता रानो चिड़िया के पास आता है। मेरा बच्चा, मेरा सपना कौन ले गया? कौन ले गया तुझे मेरे अंडे? ए हवा, तूने देखा होगा, बताना मुझे कहाँ गया मेरा अंडा? रानो बहन, मैं जानता हूँ ये दुख शब्दों में नहीं बताया जा सकता, पर तुमने हार नहीं माननी। जिसने तेरा अंडा लिया है उसके ऊपर भी कोई है और वो है वक्त। तेरा बच्चा तुझे फिर से मिलेगा रानो। मिट्ठू भैया, अगर वो कहीं भी है और सांस ले रहा है तो मेरी ममता की सदा उसे जरूर बुलाएगी। ऐसे ही धीरे धीरे कुछ समय बीत जाता है। गौरी कवि ने उस अंडे को बड़ी ममता से संभाला था और एक दिन आता है जब उस अंडे से एक छोटा सा चिड़ा जन्म लेता है। अरे अरे, देखो देखो, अंडे में हलचल हो रही है। जरूर बच्चा बाहर आने वाला है। कुकू, कुकू नाम रखूंगी मैं अपने बच्चे का। बेटा कुकू, क्या तू बाहर आने वाला है? आजा आजा बेटा, इस सूने दिल में तेरे लिए एक घर बना है। और फिर अंडा फूट जाता है और एक नन्हा प्यारा सा बच्चा निकलता है। गौरी कवि उसे अपने पंखों में छिपा लेती है। मैं माँ बन गई। अब सब कुछ पूरा पूरा लगता है, कुछ भी अधूरा नहीं रहा। तभी कालू कौवा भी उड़ता हुआ घोंसले के पास आ जाता है। गोरी, गोरी, ये क्या है? ये बच्चा कहाँ से आया गोरी? कालू जी, आप जो अंडा लाए थे ना, उसी से निकला है ये कुकू, हमारा बच्चा। हमारा बच्चा? लेकिन गोरी, ये तो हमारा नहीं है, मैं इसे कबूल नहीं कर सकता गोरी। कालू जी, तुम मत करे कबूल, मैं इसे छोड़ नहीं सकती, मैं इसकी माँ हूँ। ये मेरा कुकू है कालू जी, मेरा कुकू। धीरे धीरे कुछ समय बीतता जाता है। कुकू चिड़ा अब बड़ा हो गया था। एक दिन कालू कौवा भोजन की तलाश में निकल जाता है और शिकारी चील के जाल में फंस जाता है। आज तो बढ़िया दावत मिलेगी। कौवा मोटा है, मजा आ जाएगा। अब बस इसे पकाऊं और जल्दी से फटाफट दावत उड़ाऊं। लेकिन तभी कुकू चिड़ा वहाँ पर अपने दोस्त मूषक चूहे के साथ आ जाता है। अरे, लगता है कोई कौवा है। क्या वो तुम्हारा कोई रिश्तेदार है? अरे वो तो मेरे पापा है। चलो चलो मूषक भाई, जल्दी चलो, हमें पापा को बचाना होगा। पापा मैं आ गया हूँ, चिंता मत करो, मैं आपको बचा लूंगा पापा। अरे कुकू, भाग जा यहाँ से, ये किसी शिकारी का जाल है। अगर तू भी फंस गया तो तेरी माँ मेरी जान ले लेगी। भाग जा यहाँ से। नहीं पापा, मैं आपको ऐसे छोड़कर नहीं जा सकता। मूषक, तुम्हारे दांत बहुत तेज हैं, जल्दी से जाल को काट दो। और फिर मूषक चूहा जल्दी अपने तेज नुकीले दांतों से पूरे जाल को कुतर कर रख देता है। कालू कौवे की जान बच जाती है। कालू कौवा आजाद हो जाता है। कालू कौवा कांप रहा था, लेकिन उसकी आंखों में कुकू के लिए पहली बार ममता उमड़ी थी। कुकू अपने पिता के साथ अपने घोंसले की ओर निकल जाता है। गोरी, आज मुझे समझ आया, बेटा खून से नहीं कर्म से होता है। कुकू ने मुझे बचाकर वो किया जो कोई सगा भी नहीं करता। अब मैं इसे पूरे दिल से कबूल करता हूँ गोरी। कालू जी, क्या हो गया? सब ठीक तो है ना? गोरी, मुझे किसी का शिकार बन जाना था आज, लेकिन मेरे बेटे कुकू ने, मतलब हमारे बेटे कुकू ने मुझे बचा लिया। धीरे धीरे कुछ समय बीत जाता है। एक दिन कुकू को पता चलता है कि गोरी और कालू उसके माँ बाप नहीं हैं। मम्मा, क्या मैं आपका बेटा नहीं हूँ? क्या पापा मेरे सगे पिता नहीं है? कुकू बेटे, तू हमारा खून भले ही ना हो, पर तू मेरी सांसों का भी हिस्सा है। पर अब वक्त आ गया है, तुझे तेरी असली माँ से मिलवाएंगे हम। और फिर कालू कौवा और गौरी कवि दोनों मिलकर रानो चिड़िया के पास पहुँच जाते हैं। चिड़िया बहन,
ये तुम्हारा बेटा है, हमने इसे पाला है, पर अब वक्त आ गया है कि हम इसे तुम्हें सौंप दें। कवि बहन, अगर तुम माँ ना होती तो मैं तुमसे बहुत लड़ती, पर तुमने इस बच्चे को ममता दी है। ये जितना मेरा है उतना आपका भी है। क्यों ना हम इसे एक साथ बड़ा करें और इसकी परवरिश अच्छे से करें। मैं 3 दिलों की एक जान हूँ, मैं कहीं नहीं जाऊँगा। हम सब मिलकर एक नया घोंसला बनाएंगे और एक साथ रहेंगे। कुकू चिड़ी की बात सबको बहुत ज्यादा पसंद आती है और फिर वह सब मेहनत कर एक सुंदर सा घोंसला बनाते हैं, एक पक्का घोंसला जिसके अंदर रानो चिड़िया, कालू कौवा और गौरी कवि, साथ ही कुकू, वह सब साथ में मिलकर रहने लग जाते हैं। इस कहानी से हमें सीख मिलती है, माँ केवल जनने वाली नहीं होती, माँ वो होती है जो ममता से सींचे, और बेटा वो होता है जो रिश्ते को खून से नहीं बल्कि दिल से निभाए। आप सभी का धन्यवाद। रानो चिड़िया ने कई वर्षों की प्रतीक्षा के बाद एक अंडा दिया था, पर उसकी ममता की परीक्षा अभी बाकी थी। रानो चिड़िया अपने घोंसले में बैठी हुई, उसकी आँखों में एक चमक थी, लेकिन रानो चिड़िया की आँखों में आंसू भी थे। उसकी आँखों में एक डर छिपा था। वह धीरे धीरे अपने अंडे से बात कर रही थी। मेरे लाल, तू जानता है तुझे पाने के लिए मैंने कितनी तपस्याएं की हैं। जब बाकी पक्षी अपने बच्चों को पालते थे, मैं बस आसमान से उन्हें देखती रहती थी, एक उम्मीद के साथ। और देख, आज तू मेरे पास है, मेरी गोद में, मेरी सांसों में। पर मुझे अभी भी डर लगता है इस दुनिया से, इस जंगल से। बस एक वादा कर, तू मुझसे कभी दूर नहीं जाएगा। रानो चिड़िया ऐसे अपने अंडे से बात कर रही थी, तभी उसकी आंखों से आंसू निकलने लगते हैं। वे अपने अंडे को अपने पंखों में छिपा लेती है। वहीं एक पेड़ पर कालू कौवे और गौरी कवि का घोंसला था। कालू कौवा और गौरी कवि दोनों बहुत लालची थे। कालू, अब मुझसे नहीं सहा जाता, हर दिन तुम बस रानो की तारीफ ही करते रहते हो, वो कितनी सच्ची माँ है। अरे मैं भी तो माँ बनना चाहती हूँ, पर अंडा कहाँ से लाऊं? भूख लगती है मुझे, समझे तुम? और मुझे अंडा चाहिए, अंडा खाना है मुझे, ताज़ा नरम सफेद रानो वाला अंडा, समझ रहे हो ना कालू? अरे गौरी, मेरी रानी, मेरी चांदनी, तो क्यों परेशान होती है? मैं हूँ ना। रानो उस अंडे को जान से ज्यादा चाहती है, पर आज वो दाना लेने गई है। ये अच्छा मौका है, मैं चुपके से अंडे को उठा लाऊंगा। तू नाराज ना हो, आज तेरी ये ख्वाहिश जरूर पूरी करूंगा मैं। इतना सुनकर गौरी कवि तो खुश हो जाती है। बस अब मुझे इंतजार नहीं करना, मेरी चोट सूख रही है उस अंडे की गर्मी को महसूस करने के लिए। जल्दी जाओ कालू जी, और मेरे लिए वो नरम नरम अंडा लेकर आओ। कालू कौवा अपने घोंसले से अंडा लेने के लिए निकल जाता है। वहीं दूसरी ओर जंगल के एक कोने में एक दुबली पतली लोमड़ी अकेली घूम रही थी। उसके पेट की आंतें अंदर से दर्द कर रही थी, क्योंकि बेचारी लोमड़ी कब से भूखी थी। कुछ दिनों से उसे कोई भी शिकार नहीं मिला था, न ही कोई फल। हे जंगल, क्या मैंने कोई पाप किया है? क्या मैं पापी हूँ? 3 दिन हो गए हैं, एक छिपकली तक नहीं दिखी। क्या मेरी किस्मत ऐसी ही है? क्या मुझे कुछ भी नहीं मिलेगा? एक छोटा सा नरम कोई चूहा ही मिल जाए, कुछ तो मिल जाए, कोई पक्षी, कुछ भी। नहीं तो आज मेरी जान ही चली जाएगी। बेचारी लोमड़ी भूख से परेशान थी। वहीं दूसरी तरफ कालू कौवा रानो चिड़िया का अंडा चुरा लाता है और चुपचाप नदी किनारे पहुँच जाता है। ओहो, बड़ा थक गया हूँ। ये अंडा कितना गर्म है, रानो ने कितनी ममता से इसे रखा होगा। खैर, क्या ही फर्क पड़ता है, गौरी खुश हो जाएगी। मैं पानी पी लेता हूँ, बहुत थक गया हूँ। अंडे जरा संभल कर रहना, मैं बस पानी पीता हूँ और फिर तेरी दावत अपनी पत्नी को दूंगा। ऐसा कहकर कालू कौवा पानी पीने लग जाता है। वह जैसे ही पानी पीने के लिए झुकता है, पीछे से चुपचाप लोमड़ी झाड़ियों से निकलकर आ जाती है और अंडा उठाकर तेजी से भाग जाती है। ईश्वर की कृपा है, अब भूख नहीं सताएगी। ये अंडा हिल रहा है, इसमें से बच्चा निकलेगा। क्या मैं इसे पालूं या फिर इसे खाऊं? क्या आज बरसों की मेरी तपस्या पूरी हो जाएगी? ये अंडे में से जो बच्चा निकलेगा, क्या मैं उसकी माँ कहलाऊंगी? क्या मुझे माँ बनने का अधिकार नहीं है? हाँ, मैं इस बच्चे को पालूंगी, भूख से तड़पना ही क्यों ना पड़े। वहीं दूसरी ओर कालू कौवा खाली पंख अपने घर पहुंच जाता है। कालू, कहाँ है अंडा? तू तो लाने वाला था ना अंडा, तूने वादा किया था, खाली पर क्यों चला आ रहा है? गौरी,
सच सच कह रहा हूँ। मैं नदी किनारे पहुँचा था, प्यासा था बहुत, इसलिए 2 घूंट पानी पीने चला गया। जैसे ही लौटा अंडा वहाँ से गायब हो गया। शायद कोई जानवर उठा के ले गया। कालू जी झूठ, सारा जंगल जानता है तुम कितने ज्यादा चालाक हो। तुमने अकेले ही अंडा खा लिया ना। मुझे धोखा दिया है, मेरी ममता की भूख को धोखा। मैं तुम्हें माफ नहीं करूंगी कालू। ऐसा कहकर गौरी कभी उससे मुंह घुमा लेती है। गोरी, तू मेरी बात को क्यों नहीं समझ रही? अगर मैंने खा लिया होता तो मैं बता देता। मुझ पर भरोसा नहीं है क्या? भरोसा? अब तुझसे भरोसा उठ गया है कालू। वही रानो चिड़िया जब भोजन लेकर घर वापस लौटती है तो अंडा वहाँ ना देखकर वह तो जोर जोर से रोने लग जाती है, जैसे पूरा आकाश उस पर टूट पड़ा हो। रानो बहन, हम जानते हैं तेरा दर्द शब्दों से परे है, पर तुझे टूटना नहीं है। एक माँ का दिल कभी गलत नहीं होता। अगर तेरा अंडा तुझसे जुदा हुआ है तो उसका मिलन भी तय है। तू अकेली नहीं है रानो, हम सब तेरे साथ हैं। कभी कभी तो मुझे लगता है कि भगवान ने भी मेरी ममता का मजाक बना दिया है। जंगल में बिल्कुल अंधेरा हो जाता है। रानो चिड़िया आसमान की ओर देखकर रोने लग जाती है। हे प्रभु, सब कहते हैं तो सबका रखवाला है। अगर तूने मेरा बच्चा सुरक्षित रखा है तो बस एक संकेत दे दे मुझे प्रभु। मुझे इतना ही बता दे कि वो कहीं मुस्कुरा रहा है ना। मेरा अंडा, मेरा बच्चा ठीक तो है ना भगवान। तभी अचानक आसमान से एक रोशनी निकलती है। भगवान श्री कृष्ण वहाँ पर प्रकट होते हैं। रानो, सच्चे दिल से मांगी हुई दुआ कभी व्यर्थ नहीं जाती। तेरा बच्चा सुरक्षित है, तू चिंता मत कर, तू उसे जरूर पाएगी। विश्वास रख रानो। इतना सुनकर रानो चिड़िया की आंखें चमकने लग जाती हैं। पहली बार वह मुस्कुराती है और घोंसले में जाकर चुपचाप सो जाती है। सुबह सवेरे रानो चिड़िया बहुत खुश थी। हरियाली तोती उसके पास आती है। वह जंगल के सभी पक्षियों को बताती है कि उसका अंडा बिल्कुल सुरक्षित है और जल्दी उसका बच्चा उसे मिल जाएगा। लेकिन जंगल के सभी पक्षी उसे पागल समझने लगते हैं। उन्हें लगता है कि अंडे की जुदाई ने उसका मानसिक संतुलन बिगाड़ दिया है। अरे लूसी, सुना है तूने? रानो अब भगवान से बात करती है, कहती है उसका बच्चा वापस आएगा। बेचारी पागल हो गई है बच्चे की ममता में। हाय रे, ये ममता भी कितनी पागल है, पागल बना देती है पक्षी को। पर सच कहूँ, उसका दिल तो बहुत बड़ा है। बेचारी के साथ बहुत बुरा हुआ। वहीं दूसरी ओर रानो चिड़िया की बेटी गुड़िया अपनी माँ से सवाल करती है। मम्मा, सब बच्चे लोमड़ी जैसे दिखते हैं, मैं आप जैसी क्यों नहीं दिखती? सभी दोस्त मेरा मजाक उड़ाते हैं, कहते हैं मैं एक पक्षी हूँ, कोई लोमड़ी नहीं। और ये सच है, आप और मैं इतने अलग क्यों हैं? बताएं मुझे मम्मा। बेटी, तू मेरी जान है गुड़िया, पर तुझे मैं लाई थी कहीं से। तुझे भगवान ने भेजा था और अब वक्त आ गया है कि मैं तुझे तेरी असली माँ के पास भेज दूँ। तू एक चिड़िया की बेटी है। मम्मा, क्या आप मेरी मम्मा नहीं हो? बेटा, मैं भी तेरी माँ हूँ। सिर्फ जन्म देने वाली माँ नहीं होती, पालने वाली भी माँ होती है। तू मेरी बच्ची है, लेकिन तुझे सही वक्त पर अपनी माँ के पास मुझे भेजना ही होगा, वरना वो दुष्ट कुत्ता तुझ पर हमला कर सकता है। तू यहाँ सुरक्षित नहीं है। तेरी सुरक्षा की खातिर मुझे ये कदम उठाना ही होगा। तभी वह कुत्ता वहाँ पर आ जाता है। ये बच्चा मेरे हवाले कर दे लोमड़ी, वरना मैं तुझे भी नहीं छोड़ूंगा। अगर हिम्मत है तो पास आकर दिखा। इस बच्ची पर किसी की नजर नहीं पड़ने दूंगी मैं। ये अब मेरी नहीं, किसी माँ की ममता का हिस्सा है। ठीक है, अभी तो जा रहा हूँ, लेकिन आज नहीं तो कल ये बच्ची मेरा ही शिकार बनेगी। ऐसा कहकर वह कुत्ता वहाँ से चला जाता है। वहीं लोमड़ी उस बच्ची को लेकर उसकी असली माँ के पास छोड़ आती है। वह उसे घोंसले के बाहर रख देती है। गुड़िया चिड़िया आवाज लगाती है, मम्मा मम्मा मम्मा, दरवाजा खोले। रानो चिड़िया को अपने घोंसले के बाहर आवाज सुनाई देती है। वह फौरन अपने घर का दरवाजा खोलती है। सामने उसकी बेटी गुड़िया खड़ी थी। बच्ची, क्या तू मेरी बच्ची है? मम्मा, मैं गुड़िया हूँ। मैं हर रात आपकी आवाज सुनती थी। मेरी मम्मा ने बताया कि आप मेरी मम्मा हैं। और फिर रानो चिड़िया उसे सीने से लगा लेती है। पूरा जंगल उसे देखता है और पूरे जंगल की आंखें रानो चिड़िया की ममता से नम हो जाती हैं। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि माँ की ममता कभी अधूरी नहीं रहती। चाहे दुनिया कितना भी छले, ममता की आवाज अंत में भगवान तक जरूर पहुँच।
जंगल में एक पेड़ था जिस पे रानू चिड़िया का घोंसला बना हुआ था। उसमें रानू चिड़िया अपने दो छोटे छोटे बच्चों के साथ रहती थी, उसकी बेटी गुड़िया और बेटा कुकू। वहीं पास में एक मजबूत पेड़ की शाखा पर कालू कौवे और गौरी कौवे ने भी अपना घोंसला बनाया हुआ था। वे अपने बेटे जग्गू के साथ रहा करते थे। गुड़िया, कुकू और जग्गू आपस में गहरे दोस्त थे। तीनों दिन भर खेलते, उड़ान भरते और कभी कभी वे जंगल के दूसरे कोनों तक घूमने भी निकल जाया करते थे। ऐसे ही एक दिन दोपहर का समय था। तीनों बच्चे अपने खेल की योजना बना रहे थे। तभी गुड़िया खुशी खुशी कहती है, चलो आज जंगल के तालाब तक चलते हैं, वहाँ पानी में अपनी परछाइयाँ देखेंगे, बड़ा मजा आएगा। कुकू उसकी बात सुनकर उछल पड़ता है